दोस्तों सुप्रीम कोर्ट ने बोल दिया है था डोगेस के भाई बंधु अब यहीं रहेंगे। पार्टी तो बनती है भाई। डोगेश भाई जिंदाबाद, डोगेश भाई जिंदाबाद। दोस्तों देखो, डोगेश भाई अब जनता के कंधों पर। दोस्तों सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद ये देखो डोगेश भाइयों की बारात निकल पड़ी है। अरे भैया 2 रोटी और लाओ, आज बहुत मन से खाएगा अपना डोगेश। डोगेश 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 हो अंडरवर्ल्ड में जिक्र आया रां के नाम का।